Hello everyone, welcome back. So we were discussing about the metal cutting lathe machine and the various parts of lathe machine. And in previous lecture, we were discussing about the various topics that we earlier discussed about the engine lathe construction types. Then the operation carried out, and we have to discuss the principal units of engine lathe. Okay, so I explained about the bed of the lathe machine. So this one is the bed. Secondly, also discussed about the tailstock. Then also explained about the carriage, how to complete this carriage assembly and its various parts that are the saddle, cross slide here, then there is compound slide, after that there is tool post. So up to this I explained in the previous lecture. Now in today's lecture I will explain about the apron mechanism in detail. Okay, so let us start. So here you can see the apron arrangement. Now this is the three-dimensional diagram of the actual apron, and this is the 2D diagram of the apron mechanism. The apron is bolted to the front of saddle. As we have seen in the, this is the saddle. Okay, here you can see, here it is mounted over here, the front portion of here, this portion. Okay, so here the apron is bolted to the front of saddle part. Here this is the saddle part, and here is this front portion. Apron houses gears and controls for the carriage and feed mechanism. Apron houses gears and controls for carriage and feed mechanism. Carriage is over here, on which the tool post is mounted. Okay, and there is feed mechanism is required, which is inside this apron. Control lever held in the apron are levers which engage and reverse feed lengthwise or crosswise. Here there is one control lever, okay, which are used to engage and reverse the feed lengthwise and crosswise, and the lever with engaging threads and gear. Locking of lever inside apron prevents engaging split nut lever and automatic feed lever at the सेम टाइम. जो लॉकिंग ऑफ लीवर हुए, ठीक है, वो किस चीज के लिए यूज होगा? दैट विल बी यूज्ड इनसाइड ऑफ द एप्रॉन, प्रिवेंटिंग एंगेजिंग ऑफ द स्लिप नट एंड ऑटोमेटिक फीड लीवर. जो स्लिप नट और ऑटोमेटिक फीड लीवर है उसका एंगेजमेंट स्टॉप करेगा. ठीक है, एप्रॉन हैंड व्हील टर्न मैन्युअली टू मूव द कैरेज अलोंग द लेथ बेड. जो एप्रोन जो का जो ये हेड व्हील है, ठीक है, यहाँ पे ये हाफ नट है, ठीक है, हाफ स्प्लिट नट, फिर ये फीड सिलेक्शन लीवर और ये कैरेज व्हील. और उसको हम जब यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये हैंड लीवर है, फिर ये पावर लॉन्ग स्क्रू है, फिर ये स्पर गियर है, यहाँ पे भी ये हैंड क्रॉस फीड है, यहाँ पे ये पावर स्प्रे, यहाँ पे ये स्क्रू फीड है. ठीक है, यहाँ पे ये स्प्लिट नट, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे देर विल बी वन स्प्लिट नट. ओके, दिस इज अ और हाफ नट, वी कैन से हाफ नट और स्प्लिट नट. ये वाला जो पूरा पोर्शन है, ये जो है ये स्प्लिट नट और हाफ नट कहलाता है. ठीक है, ये हमारा लीड स्क्रू है. एप्रॉन हैंड विल टर्न मैन्युअली टू मूव द कैरेज अलोंग लेथ बेड. जो यहाँ पे ये एप्रॉन हैंड व्हील है उसको मैन्युअली टर्न किया जाएगा ताकि वो कैरेज को मूव कर सके.
Now that is manual feed. Now look at the manual feed, how it works. In manual feed is given by rotating the carriage handwheel. Here it is the carriage handwheel. We have to rotate it, in which carriage handwheel rotates the gear G5, also rotate due to the arrangement of G5 to G3. Here there is one G5 gear inside, you can see. Okay, that will transfer the motion to this G3, and G3 rotates G4. Okay, and G3 also rotates, that G3 is also engaged with the rack, and this leads to forward the rotation direction. Chain motion also changes the from the forward to reverse. Okay, and this is how the feed manually is given. So here the G3, here you can see the rack is over here inside this, which is mounted on this G3. Okay, so what will happen, this will engage with the rack, and this lead to forward and reverse motion. As we move this, if we rotate in clockwise direction, this will also rotate in clockwise direction. So with this motion, it will move the rack in the clockwise direction. Okay, and if we rotate in the anti-clockwise direction, in the or in sorry in the first we rotate in the anti-clockwise, so it will rotate in the anti-clockwise, and for clockwise we rotate in the clockwise direction, this will also rotate in the clockwise, and rack will also move in this direction. Okay, so this is how the feed is given. Secondly, the automatic feed, when the feed selector lever changes from position N to U. For automatic, we change the feed selection lever to automatic. Okay, so what will happen, this will gear will come into contact. Okay, so results the gear G2, here it is the gear G2 engages with the gear G4. यहाँ पे ये जो गियर G4 है उसके साथ वो एंगेज करेगा. एंड द गियर G4 इज ऑल्सो सेम शार्प वेयर द G3 जहाँ पे माउंट किया गया है वहाँ पे ही G4 माउंट किया गया है. सो द G3 इज माउंटेड, दस द पावर विल बी ट्रांसमिटेड टू द फीड रॉड टू वॉर्म, एंड वॉर्म टू वॉर्म गियर, एंड वॉर्म गियर टू G2. एंड एज द G2 इज ऑलरेडी एंगेज टू G4, power will also transmit to G4, and then G4 and G5 rotates. So यहाँ पे ये G4 और G5 यहाँ पे rotate होंगे, और उसके साथ साथ G3 भी rotate होगा. leads to automatic forward motion of carriage, और उसी से हमको forward motion carriage की मिलेगी. यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये worm है, और यहाँ पे ये worm gear है. ठीक है, यहाँ पे ये worm है और यहाँ पे worm gear है. इनसाइड यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये वॉर्म है और ये वॉर्म गियर है, और ये पावर लॉन्ग फीड, यहाँ पे जब हम इसको ऑपरेट करेंगे तो वो यहाँ पे मेन जो है उसके साथ एंगेज होगा, यहाँ पे ये एंगेज होगा. तो जब इसको ऑन करेंगे तो उसके साथ ही ये पूरा सिस्टम जो है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा. ठीक है, ऑटोमेटिक फीड हम उसको दे सकते हैं. देन ऑटोमेटिक फीड टू क्रॉस स्लाइड. अभी जो क्रॉस स्लाइड है, फर्स्ट हमने ऑटोमेटिक फीड जो है वो किसको दी, यहाँ पे ये जो पूरा एप्रॉन है ठीक है उसको, और अब हमको जो क्रॉस स्लाइड है उसको फीड मोशन देनी है. तो यहाँ पे जो ये फीड सिलेक्टर है उसको एन पोजीशन से डी पोजीशन पर ले के जाना है, यानी कि ये जो गियर है वो G6 के साथ एंगेजमेंट में आएगा, विल एंगेज विद द गियर G6, एंड दिस विल रोटेट द गियर G6, एंड G6 इज कनेक्टेड टू द क्रॉस फीड. यहाँ पे भी सेम आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये सेपरेट दिया गया है कि पावर क्रॉस फीड को पावर फीड भी साथ में हमको देनी है. तो यहाँ पे ये सेपरेट गियर अरेंजमेंट है, यहाँ पे ये सिंगल में पावर शिफ्टर दिया गया है, यहाँ पे एक सेपरेट पावर स्क्रू फीड दिया गया है. ओके, और ये क्रॉस लॉन्जिट्यूडनल फीड के लिए है यहाँ पे कैरेज की, और ये क्रॉस फीड के लिए है. सो द क्रॉस फीड स्क्रू एंड द क्रॉस फीड स्क्रू फिटेड इन द नट, ड्यू टू दैट द क्रॉस स्लाइड मूव्स अक्रॉस, एंड दस द डेप्थ ऑफ कट ऑफ द क्रॉस मूवमेंट ऑफ द क्रॉस स्लाइड इज पॉसिबल. सो जब भी हमको डेप्थ ऑफ कट की डायरेक्शन में कट देना होगा ठीक है,
तो उस डायरेक्शन में कट देने के लिए जो ये क्रॉस स्लाइड है उसकी मूवमेंट बहुत ही हेल्पफुल होगी। सो उससे हमको डेप्थ ऑफ कट है वो हमको यहाँ पे मिल जाएगी, ओके, थ्रू द मूवमेंट, क्रॉस मूवमेंट ऑफ द क्रॉस स्लाइड, ओके। सो दिस वे वी कैन कंट्रोल द मोशन, द ऑटोमेटिक वी कैन यूज द मैनुअल मोशन, देन देर इज वन ऑटोमेटिक फीड एंड ऑटोमेटिक क्रॉस फीड, और दैट इज इन द कटिंग डायरेक्शन, इन द डेप्थ ऑफ कट डायरेक्शन, ओके। सो नाउ यू कैन अंडरस्टैंड द कंप्लीट मैकेनिज्म, दिस इज फॉर द फीड एंड दिस वन इज द फॉर वॉर्म एंड वॉर्म, एंड नाउ वॉट इज द हाफ नट, वी विल सी हाउ इट इज यूज्ड, द थर्ड पोर्शन हियर, इट इज द हाफ नट हियर, यू कैन सी दिस इज द हाफ नट ओवर हियर, ओके, दिस पोर्शन हियर, दिस इज फॉर द स्क्रू फीड एंड दैट इज फॉर द हाफ नट, हाफ नट एंड लीड स्क्रू, हियर यू कैन सी देर इज द लीड स्क्रू, दिस पार्ट ओवर हियर इट इज द लीड स्क्रू एंड देयर इज द स्पीड स्प्लिट नट ओवर हियर, एंड दिस स्प्लिट नट और द हाफ नट लीवर, इट इज लॉन्ग स्क्वेयर थ्रेडेड शाफ्ट स्लाइटली बिलो एंड पैरेलल टू द बेड वेज एक्सटेंडिंग फ्रॉम द हेड स्टॉक एंड टेल स्टॉक, ओके। वन एंड ऑफ द लीड स्क्रू गोज टू द हेड स्टॉक एंड इज गियर्ड टू द हेड स्टॉक, जो एक एंड होगा वो जो भी लीड स्क्रू का वो हेड स्टॉक में जाएगा और वो गियर्ड होगा, गियर्ड इन टू द हेड स्टॉक, और वो हेड स्टॉक में अंदर वो उसके अंदर फिक्स किया गया होगा। द लीड स्क्रू ट्रांसमिट्स द पावर टू कैरेज थ्रू अ गियरिंग एंड क्लच अरेंजमेंट इन द कैरेज अप्रॉन, जो यहाँ पे लीड स्क्रू का फंक्शन क्या होगा, लीड स्क्रू ट्रांसमिट द पावर टू कैरेज, जो कैरेज है हमारा, ये हमारा कैरेज है, उसको पावर ट्रांसमिट करेगा जो भी गियरिंग अरेंजमेंट है उसके थ्रू, थ्रू अ गियरिंग एंड अ क्लच अरेंजमेंट इज इन द कैरेज अप्रॉन, फिर जो दूसरी अरेंजमेंट है गियरिंग के साथ साथ यहाँ पे क्लच अरेंजमेंट होगी इन द कैरेज अप्रॉन। वेन एवर द थ्रेडिंग ऑपरेशन इज टू बी परफॉर्म हाफ नट इज इन एंगेज विद द लीड स्क्रू एंड द कैरेज मूव्स ऑटोमेटिकली, यानी कि ये जब भी हमको थ्रेड कटिंग ऑपरेशन जब हम परफॉर्म करेंगे, यानी कि थ्रेडिंग ऑपरेशन इज टू बी परफॉर्म हाफ नट इज इन एंगेज विद द लीड स्क्रू, जो भी ये हमारा लीड स्क्रू है उसके साथ ये हाफ नट जो है वो एंगेज पोजिशन में होगा, एंड द कैरेज मूव्स ऑटोमेटिकली टुवार्ड्स द हेड स्टॉक फॉलोइंग द पाथ ऑफ थ्रेड्स ऑफ स्क्रू लीड स्क्रीन्स। सो यहाँ पे क्या होगा कि जब भी हाफ नट यहाँ पे एंगेज कंडीशन में होगा, सो ये जो कैरेज है वो मूव करेगा ऑटोमेटिकली टुवार्ड्स द हेड स्टॉक, वो हेड स्टॉक के टुवार्ड्स यहाँ पे मूव करेगा पूरा का पूरा कैरेज, हेड स्टॉक फॉलोइंग पाथ ऑफ थ्रेड्स ऑफ स्क्रू थ्रेड स्क्रू लीड स्क्रीन, जो भी स्क्रू की जो लीड होगी, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ही वो ये कैरेज जो है वो कम्प्लीटली मूव करेगा। जब भी थ्रेडिंग ऑपरेशन हमको परफॉर्म करना है, इज टू बी परफॉर्म द हाफ नट इज एंगेज टू द लीड स्क्रू एंड द कैरेज मूव्स ऑटोमेटिकली टुवार्ड्स द हेड स्टॉक फॉलोइंग द पाथ ऑफ द थ्रेड्स ऑफ स्क्रू एंड लीड स्क्रू। सो हियर यू कैन सी देर इज दिस हेड स्टॉक अप टू दिस द lead screw is mounted, okay, so you can see this is the half nut or the lead screw, okay, now here you can see this is the lead screw and here it is the screw feed or that is for the thread cutting. We have seen in the earlier lecture the various parts of the lathe machine. Now let me show it again over here. You can see from here figure, if we want to give cut thread, okay, so the tool is mounted over here and we want to give, this is the threading dial, okay, so we want to engage this and with this the automatic feed will be given to the carriage, with this
we can cut the threads in it. If I can show in one more figure here also, you can see in this figure as well, this is the apron mechanism. This is the cross slide for hand wheel for cross slide, and this is for the feed direction wheel, and this is the half nut, okay, for half nut, okay. So here you can see about the apron mechanism and the use of split nut, okay, split nut on the lead screw. So up to this we will keep today's lecture. I have explained about this apron mechanism. There are three types of motions. One is the carriage hand wheel, that is the feed direction motion. Then there is one feed selector that is used to give also cross motion for this gear G6 is for the cross motion. Then there is half nut for the thread cutting mechanism. So this is it for today's lecture. Thank you very much for listening to me carefully. Have a nice day.